how Karan mocked me on IFA stage and called me, you know, sort of on nepotism. And as he said, I'm jobless and I'm looking for a job from him or something like that. I mean, look at my talent and look at your movies. I mean, really? चले बंद कर भाई तेरा शो करना शुरू किया आसमान दिन चालू आसमान में रोल किया स्टेज पे खड़ा होके मैं ढोल को भी बोल दिया खोल दिया मैंने अपने आप को और नो किया था इस तरह का प्रचार हम अक्सर देखते आए हैं जो भी हमारी फिल्म इंडस्ट्री के होनहार कलाकार हैं या जो इस देश में खुद को बुद्धिजीवी कहते हैं अक्सर इस तरह के कार्ड्स लेके हाथों में मोमबत्तियां लेके पत्थर लेके पेट्रोल बॉम्ब्स लेके सड़कों पे निकल जाते हैं देश को जलाने के लिए या किसी मुद्दे को अंतर्राष्ट्रीय बनाने के लिए मगर उनकी मानवता तभी फूट पड़ती है जब इसके पीछे कोई जिहादी एजेंडा हो मगर किसी और को अगर उनका इंसाफ दिलाना हो तो इनके मुंह से चू तक नहीं होती जिस तरह से भेड़िया भेड़ की खाल में छुपा होता है ना उसी तरह से जिहादी एजेंडा वाले लोग जो है सेक्युलरिज्म की खाल में छुपे हुए हैं हिंदुओं को ये सेक्युलरिज्म सिखाते हैं मतलब रिवर्स साइकोलॉजी की भी हद होती है जो रिलीजन ना कि हमें सिर्फ मानव से प्रेम करना सिखाता है हर धर्म का सम्मान करना सिखाता है जीव जंतु पशु पक्षी पेड़ पौधे ग्रह ब्रह्मांड वायुमंडल हर चीज की हमें पूजा करना सिखाता है उन्हें सेक्युलरिज्म सिखाते हैं आप ये कश्मीर में जो अजय पंडित जी के साथ वो वहाँ जो पंडितों की दुर्दशा है कश्मीर में इस्लाम आया कैसे आप बहुत अच्छी पुस्तकें भी लिखी गई है आप देख सकते हैं इंटरनेट से भी शाहमीर का नाम का एक ट्रेडर हुआ करता था मैं संक्षिप्त में आपको बताऊंगी तो वहाँ का जो राजा था सुखदेव उसके वहाँ उसने शरण ली हुई थी उसके जो पूर्वज थे वो हिंदू ही थे वो कन्वर्ट हुए थे और किस तरह से फिर उसने सत्ता बदली और जैसे ही भी वहाँ पे शाहमीर डायनेसिटी इज द लॉन्गेस्ट रूलिंग डायनेसिटी मगर उस तरह से फिर जैसे जैसे हिंदूज की पॉपुलेशन डिक्लाइन होती गई 600-700 सालों में अब नाम मात्र रह गई है उनको भी मार काट के हर दिन वहाँ खून की नदियाँ बहती है तो ये सत्य है और इतिहास इस चीज का गवाह है कि जहाँ हिंदूज नहीं है वहाँ सेक्युलरिज्म भी नहीं है तो मैं माननीय प्रधानमंत्री जी से ये निवेदन करती हूँ कि पंडितों को कश्मीर वापस भेजा जाए और उन्हें उनकी जमीन दी जाए और वहाँ पे हिंदुइज्म की फिर से स्थापना की जाए और अजय पंडित जी का बलिदान व्यर्थ नहीं जाना चाहिए जय श्री राम Why do you think people are seizing on this moment with George Floyd in the US? Well, Lucy, I think it has become fancy somehow to be a part of this bandwagon, which is, you know, somehow is relevant to West. But if you see how Asians, celebrities and actors work, they're very impactful in this part of the country. But I don't know how they are participating in the reform of socio-political reform of America. And when comes to like few weeks ago, we have two sages were killed openly in a mob. They were lynched to death. But unfortunately, these were cops who handed them over to the bloodthirsty mob. There was not a word from anyone because I think that would probably resonate with the majoritarian sentiment. So when you politicize your compassion, your activism, your humanity, I mean, of course, you're part of the problem because people who inflict pain on others, they too have their set of people, they're kind and generous too. But the part is not, the problem is the selective compassion. And I think that is what we are seeing here in India, that most celebrities, and they're being called out on this, that why there was no outrage for monks, because sages, sadhus are like monks, they wear saffron clothes and they were killed precisely for that, because they were wearing saffron clothes. There's no outrage, everybody's mum about it, nobody wants to talk about it. And let me tell you one thing, these people, especially the Indian celebrity, the successful ones, without any exception, maybe I'm the exception, not maybe, certainly I'm the exception. They've been endorsing all kind of fairness products, and today shamelessly when they stand and they say Black Lives Matter, I mean, how dare they? I mean, why is no one asking them? What about these million-dollar deals that they've been doing with all kind of fairness products? And how come now suddenly Black Lives Matter? Because the racism is deep-rooted, you know, and when you have commercialized such events and you have commercialize your descent as an individual, that is the lowest humanity can hit. The last question, last sir, question, my okay. last question to Kangana is, Kangana, you have always stood for what's right. And recently Rakesh Roshan said that even when someone is spreading lies about him,
Arey sir, this is not the place for that. No, but I want to know, why can't Indian men stand up for themselves? He's a 43-year-old son. Why his father has to come for his rescue always? No, for how long, father? They will keep hiding behind their influential big names, father. Why daddies have to always, save their sons? I don't understand. फ्लो में मेरे सर्दी है, इसलिए शो पे मेरे गर्दी है, चल जो पैसे आ जाए तो स्लो से सर पे चढ़ती है, लड़कियां भी मरती है। हाल ही में एक इंटरव्यू सैफ अली खान ने दिया है जिसमें उन्होंने कहा कि इंडिया का कॉन्सेप्ट ही नहीं था जब तक ब्रिटिश नहीं आए थे। कंगना क्या कहेंगी इस पर? ये सच नहीं है। भारतवर्ष जो है, अगर भारतवर्ष नहीं था तो महाभारत क्या था? महाभारत क्या था जो 5,000 साल पुरानी जो एक महाकाव्य लिखा गया है, वो क्या था? फिर वेदव्यास ने क्या लिखा था? तो कुछ लोग हैं जिन्होंने अपने नैरेटिव जो उनको सूट करते हैं वो बनाए हुए हैं, लेकिन जो श्री कृष्ण जिस महाभारत में थे, तो भारत तो था, तभी तो वो महान था। तभी तो भारतवर्ष के सब राजाओं ने मिलकर वो महायुद्ध लड़ा था। तो नेचुरल सी बात थी, जैसे अभी आप देखते हैं कि यूरोप के कुछ नेशंस हैं या कुछ शीरों, वो राज्य छोटे छोटे थे मगर उनकी एक आइडेंटिटी थी, कलेक्टिव आइडेंटिटी, जिसका नाम था भारत। तभी तो श्री कृष्ण पांडवों के साथ में और कौरवों के साथ में मिलकर हर जगह गए थे कि कौन कौन हिस्सा ले रहा है, कौन हिस्सा नहीं ले रहा है, सो अभी छोटे छोटे नैरेटिव बनाए हुए हैं। अब ये कहते हैं कि भारत नहीं थे, ये राज्य जो हैं अलग अलग एग्जिस्ट करने चाहिए, इनके टुकड़े होने चाहिए, लेकिन जो टुकड़े 3 किए थे उनसे अभी तक लोग सफ़र कर रहे हैं। उसको सुझाव है, मैं कभी भी टुकड़े टुकड़े गैंग के साथ खड़ी नहीं होंगी, चाहे कुछ भी हो जाए, मगर वो उनका डेमोक्रेटिक राइट है, वो जहाँ जिसके साथ में करना चाहे, चाहे जिसको एम्पावर करना चाहे, दैट इज़ हर डेमोक्रेटिक राइट। उस पर हमारा कोई टिप्पणी करना कोई अच्छी बात नहीं। Understand for them, it's and today it still hurts when they write just the most ugliest scandal or the most ugliest fight, because for me it's not. So I think I just wanted to share that. Thank you so much. Who inspires me? I think the idea of love. You just go on, and like I said, I'm born with a lot of fire in my belly, and I don't want to pretend that I don't want the world. I am this sacrificing woman. I just want love. No, I want everything, and I want to do better than my lover. I want to outdo my father. I want to make more money than my husband. And if that scares you and make you run away, then एक हजूर कस्टर्ड खाएगा क्या? डबल विस्की तेरे को बिना पानी के दूं क्या? डबल विस्की नॉट सम गुड वर्क दैट्स बीइंग डन बाय सेलिब्रिटीज इन इंडिया एज वेल, पर्टिकुलरली अराउंड द पेंडेमिक। आई हैव सीन इंडियन सेलिब्रिटीज हु आर फीडिंग पीपल इन स्लम्स, हु आर हेल्पिंग माइग्रेंट वर्कर्स, हु आर बाइंग वेंटिलेटर्स फॉर हॉस्पिटल्स। यू नो देयर इज गुड वर्क बीइंग डन बाय देम टू। वेल आई थिंक देयर इज, बट like I said, most of them are maybe advertising a lot more than they should have involved themselves. And also, let me tell you, in India, it is much more easier to resonate with the minority sentiment than majority, because Hinduism is only religion which is not based on conversion or conquering, But here, for majorities to like you, don't have to be like them, but for minorities. So I think mostly people who are trying to politicize even these events and trying to make them to further their professional interests is something which is disheartening, and we can do so much more being celebrities. I mean, of course, Black Lives Matter and global issues are very important, but what about issues we have on our hand? I think with Anupama, there was Ranveer or Alia or somebody like that, जो कहते हैं कि हम पॉलिटिक्स के बारे में क्यों बोले, हमको हमने क्या किया, हमने कुछ नहीं किया, हमने कुछ नहीं किया। तो ऐसे नहीं चलता, यू हैव टू बी रिस्पॉन्सिबल। आई थिंक रणबीर कपूर वॉज टेलिंग somebody कि मेरे घर में तो बिजली पानी आता है, मैं क्यों पॉलिटिक्स से, सो हाउ ये देश ने आप उस देश की वजह से आपका घर है, ये देशवासियों का ही पैसा है जो जिससे करके आप मर्सिडीज में बैठते हैं। यू कैन नॉट से मेरे घर में बिजली पानी आता है, मुझे तो क्या लेना देना। दिस इज एब्सोल्युटली इररिस्पॉन्सिबल। और इतना क्या करियर प्यारा हो गया है इनको कि इनको देश की कुछ नहीं पड़ी हुई। आई थिंक मयंक शेखर को रणबीर कपूर वो इंटरव्यू दे रहा था जब उसने कहा मेरे घर में बिजली पानी आती है, हाउ डिड ही नॉट आंसर हिम बैक, हाउ डिड ही नॉट मेक हिम सिट एंड आस्क हिम टू गेट लॉस्ट फ्रॉम। चाहे वो सेक्सिज्म हो या नेपोटिज्म हो या पे पैरिटी हो, लेकिन अब तो मैं इनके पीछे पड़ जाऊंगी और मैं इनकी वाट लगा दूंगी, एक एक को एक्सपोज करूंगी। चल रहा है, हम देखते हैं कि काफी
जो सेलेब्स है वो एक दूसरे के मूवीज के पोस्ट शेयर करते रहेगा, अक्षय प्रमोटेड लुका छुपी एंड वी हैव सीन दिस ट्रेंड ग्रोइंग फॉर अ लॉन्ग टाइम. डू यू थिंक परहैप्स यू नो समवन हैव प्रमोटेड मनी करने का द वे दे हैव अदर थिंग्स फॉर यू आल्सो इट वुड हैव बीन अ नहीं मेरे लिए तो क्या बेनिफिट करेगा. आई एम ऑलरेडी मेरे मुझे 3-4 राष्ट्रीय पुरस्कार मिल चुके हैं. आई एम एट द एज ऑफ 31 आई एम अ फिल्म मेकर. मुझे तो ये लोग क्या प्रमोट करेंगे, तो खुद को ही प्रमोट कर ले बहुत बड़ी बात है. लेकिन जो रानी ऑफ झांसी है वो क्या मेरी चाची है? असली बनने को तुम लिख दे, जिंदा दिल्ली से तुम्हें लिखा था, नकली बनने का तो जाने दे, आने दे आने दे आने दे, आया मैंने तो खाते में आने दे, लाया पब्लिक लगाती जब तो मत तो बजने दे शाने को जाने दे. आराम से बात करो, मैं समझ गया. देखिए भाई साहब, आप प्लीज सुनिए, सब सॉरी बोलते हैं आपको, आप प्लीज आराम से सुनिए. देयर आर टू वेज ऑफ डूइंग दिस. एक तो हम बहुत ही ज्यादा एक जिसे कहते हैं संस्कारी प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, जिसमें मैं सूती साड़ी पहन के आऊं और आपको महोदय और भाई कह के एड्रेस करूं, ठीक है? या तो ठीक है, ठीक है. कंगना जी हाय. कंगना जी आपके ठीक सामने कुछ संस्कारी बातें कर लेते हैं. संस्कारी इस कॉस्ट्यूम में संस्कारी बातें नहीं हो सकती भाई. ओके कंगना जी कुछ चल बंद कर, सीधा साउंड कम कर, तेरी ट्रक चलती है तो अपना चलता डंपर, बोल बच्चन शान पत्ती चल छोटे कम कर, कॉल करके देख मेरा नंबर और ऑफ संपर्क. कंगना एंड राज, जस्टिन हियर फ्रॉम पीटीआई टुवर्ड्स योर लेफ्ट. हाय हाय जस्टिन, तुम तो हमारा दुश्मन बन गए यार. अरे नहीं, बड़ी घटिया बातें लिख रहे हो. ऐसा है? हां सच लिखता हूं यार. कितनी ज्यादा गंदी गंदी बातें लिख रहे हो, इतना गंदा सोचते कैसे हो? मैं अपनी जो हमारी इंडियन मीडिया है उसके बारे में आपसे कुछ कहना चाहती हूँ. उस तरीके से नहीं, गाली गलौज करके गंदी बातें लिख के प्रोफेशनल ट्रोल्स जो हैं खुद को मुफ्त का खाना खाने पहुंच जाते हैं ये. तो उस गिल्ट के चलते उन लोगों ने मुझे धमकी देना शुरू किया है कि मुझे बैन कर देंगे या मेरी कोई चीज़ का मुझे कवर नहीं करेंगे या मेरा करियर बर्बाद कर देंगे. अरे नालायकों, देशद्रोहियों, बिकाऊ लोगों, तुम लोगों को खरीदने के लाखों भी नहीं चाहिए. तुम लोग तो इतने सस्ते हो, 50-60 रुपए में बिछ जाते हो. मैं तुम्हारे सामने हाथ जोड़ती हूँ और कह रही हूँ कि प्लीज़ मुझे बैन करो, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि मेरी वजह से तुम लोगों के घर में चूल्हा जले. तुम जैसे नालायक मुझको बर्बाद करोगे, तुम लोगों के बाप दादाओं को भी मैंने लोहे के चने चबाए हैं. आज मैं अगर तुम लोगों जैसे लोगों की चलती ना मूवी माफिया और तुम जैसे सड़े हुए सूडो जर्नलिस्ट की चलती, तो आज मैं इंडिया की टॉप एक्ट्रेस और हाईएस्ट पेड एक्ट्रेस नहीं होती. क्या करेगा, मैं पहले से फेमस था शाने, तू क्या मेरा छोटे सीन चेंज करेगा, तू बस बड़ा दिखाना चाहता है. एनी विश और कभी विश थी कि पुलिस इंस्पेक्टर बने? नहीं. कभी रोल करना चाहेंगे ऐसा? रोल हाँ, रोल वाकई में अच्छा रहेगा, लेकिन मुझे एक पूरा करने का बात, लेकिन ऐसा है एक लास्ट क्वेश्चन है आपके हिसाब से, हु डू यू थिंक इज द रियल क्वीन ऑफ बॉलीवुड? इज बॉलीवुड अ कंट्री? दैट्स अ वेरी लेम क्वेश्चन. अब छोड़ना ध्यान अपनी जिंदगी पे दे, अब छोड़ना कितनी है झंड सी ये देख, अब छोड़ना खिलाड़ी हमें खेल के मैदान, अब छोड़ना हम ध्यान ना कमेंट्री पे दें, अब छोड़ना खुदा को. फिल्म देखने के बात करें बात. एक्चुअली मुझे पता नहीं है इतना, तो फिल्म देखने के बात करें. आप लोग यहाँ पे होंगे कि विल यू गाइस प्लीज? अच्छा ओके, तो चलिए इसके बारे में बात करते हैं. थोड़ा फ्रेम थोड़ा नीचे तक रखना. हाँ फ्रेम थोड़ा वाइड रखना. Yeah, bitch, I'm straight on a hill. I'm representing India, bitch, I'm straight on a hill. Now representing India, bitch, I'm straight on a hill. I'm representing.